एक शांत घाटी सूरज के नीचे खुलती है, जहां एक बकरी शांति से चरती है। शांति केवल बकरी के नरम मिमियाने से ही भंग होती है। शानदार पहाड़ियां दूरी पर उठती हैं, उनकी चोटियां साफ नीले आकाश को भेदती हैं। घने झाड़ियों से एक खून का प्यासा शेर निकलता है, उसकी नजरें तीक्ष्ण और शिकारी हैं। शेर की तेज नजरें संभावित शिकार पर टिक जाती हैं। एक बकरी डर से लकवाग्रस्त खड़ी है। घाटी में एक छोटा कुत्ता जोर से भौंकता है। अटूट दृढ़ संकल्प के साथ एक शेर की ओर दौड़ता है। निडर होकर छोटा कुत्ता निडरता से शेर को चुनौती देता है, बकरी की रक्षा के लिए सब कुछ जोखिम में डालता है। शेर अचानक रुक जाता है, कुत्ते की धृष्टता से चौंक जाता है, इससे पहले कि वह वापस जंगल में गायब हो जाए।